गरीब आदमी कमान नहीं दे रहे। दोस्तों आखिर कौन है ये लड़का जिसने दिन दहाड़े बिच हाईवे पर आरटीओ ऑफिसर को चप्पलों से पिटा। जी हाँ दोस्त, दरअसल ये घटना उत्तर प्रदेश की है, जहाँ ये लड़का अपने ट्रक में आर्मी जवानों का राशन भरकर राजस्थान बॉर्डर जा रहा था। लेकिन रास्ते में ये नालायक आरटीओ वाले ट्रक को रोक लेते और इस लड़के से 2000 रुपए की घुस मांगते। तब लड़के ने पैसा नहीं दिया तो ये हरामखोर आरटीओ वाले लड़के को माँ बहन की गाली देने लगते। तभी गुस्से में आकर ड्राइवर ने आरटीओ ऑफिसर को चप्पलों से पीटा। दोस्तों ट्रक ड्राइवर ने सही किया तो वीडियो को लाइक करके